हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर प्रोफेसर संदीप भल्ला, इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी ZIRO अरुणाचल प्रदेश से डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स, और मेरे साथ हमारे ऑनरेबल रजिस्ट्रार सर डॉक्टर प्रशांत रॉय जी। आज हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य का ये दिन है। अभी 21 जून योगा डे भी आ रहा है और हम एनवायरनमेंट को भी बहुत ही प्रेफरेबली लेते हैं कि हमने ये ZIRO के इलाके में जो ग्रीनरी है इसको बनाए रखें। और अभी हम अपनी नई कंस्ट्रक्शन साइट पे आए हैं जहाँ पे हमारी यूनिवर्सिटी की न्यू बिल्डिंग बन रही है। तो हमारा एक मॉरल ड्यूटी है कि हम डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स की तरफ से आज हमने प्लान किया, सर की ब्लेसिंग से हम बहुत सारे अराउंड 100+ जो हैं पौधे आज लेके आए हैं यहाँ पे। और ये प्लांटेशन हमारे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की तरफ से सभी स्टूडेंट कर रहे हैं। तो आप सभी से भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आप भी एनवायरनमेंट को सेव करें और ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं और अपने आने वाले बच्चों और पीढ़ियों के लिए ये जो एनवायरनमेंट है, ये जो हमारी लाइफ है, इसको सेव करें। थैंक यू सो मच।